हेलो एवरीवन मो चैनल आम ओडिशा रोसे को आपण मानु पुणी थे स्वागत जनाऊँगी मुझे आपण गोटे ऑनलाइन रो परचेस करथिबा गोटे प्रोडक्ट रिव्यू शेयर करी आ सहित मुझे शेयर करी जदि आपको थंडा होती कौ काढ़ा आप बन पीले थंडाटा शीघ्र भल हो तार रेसिपी। तो आशा करुँची आपको आज रेसिपी और प्रोडक्ट रिव्यू बहुत भल लगे जदि पसंद आसो तारे प्लीज वीडियो को लाइक करेंगे और निज सांग सहित शेयर करेंगे। तो चलते स्टार्ट करवा आज वीडियो। आज रेसिपी स्टार्ट करने पूर्व मुझे ऑनलाइन परचेस करथिबा आज गोटे जो प्रोडक्ट अच्छी रिव्यू कर दौचे जोटा कि गोटे इंडक्शन पिजन ब्रांड मते खूब कम पैसा यहाँ मिलता माने पाखापाखि 1100 टंकार ही मत यहाँ मिल जाता जार कि एमआरपी अच्छी पाखापाखि 2500 रु 3000 टंका। तो आशा करुँची आपण यहाँ किणवे आपको बहुत पसंद आसो। ये बहुत सब स्विच देती तार जमीक पावर बटन हो टेम्परेचर बढ़ेबा कमेबा हो जाओ टाइमर आप चाहिए जदि टाइम सेट करके रोषे करने को चाहूँगी ताल आप टाइम सेट करेंगे। आपण को एथिरे केवल इंडक्शन बटन थिबा यूटेंसिल माने बासन कुसन को यूज करा पड़ो अलग बासन कुसन आप बसौंट ताल बिल्कुल भी नबनी माने ठीक भाव में रोषे हो पारनी बिल्कुल भी यार पावर ऑन हेनी। तो से आपन को इंडक्शन बटन थिबा बासन नबा पड़ो। तो ये पिजन गोटे लोगो लगी आप देखिपे। तो मुझे आपको देखी ए काढ़ा बनइबा। तो ता पूर्व मुझे टेम्परेचर सेट करके देखी। तो आप प्रथम पावर बटन ऑन करदे प्रथम ऊपर स्विच ऑन कर सारापर ये पावर बटन ऑन कलापर आप देखिपुं 1000 टेम्परेचर ये देखा ये केवल ऑन लेखिकी ही रोचे आ बिल्कुल भी ये ऑन होनी कारण आम ये कौन प्रकार बासन बसईने। तो ये जिते मुझे सस्पेन बसईदेली यहाँ ब्लिंक न करके पूरा कंटिन्यूअसली चलला माने ये टोटल ऑन हो सारी। तो ये मुझे बसई देती आज काढ़ा आपको प्रस्तुत कर देखी जो ठंडा काश बहुत हेल्पफुल। तो ता पूर्व मुझे टेम्परेचर बढ़ईदेली आप देखिपुं 1000 थी मुझे 1800 करदे माने टेम्परेचर ये 1800 ही हाईएस्ट अच्छी। तो मुझे 1800 ये रखीदेली। ये आपको देखी रोचे कौन कौन मुझे जिनस नहीं। तो ये अदा ये नहीं तुलसी पत्र किसी ये गोलमरीच गुंड महू आठी चापत्ती मुझे। तो आप चाहिए ये शुंठी यूज करेंगे कि मुझे सिंपल रखी ए बहुत बढ़िया कम दब यहाँ। तो पानी को आप किसी समय बॉयल होगा दिंतु पानी भलसे बॉयल हो सारा जो रखी तुलसी पत्र आप दे दिंतु। पानी ये अधिका यूज कर कारण आम यहाँ टे बेसी समय बॉयल करवा जहाद्वारा कि बहुत बढ़िया भाव में यार कड़ा फ्लेवरटा आसो। जिते भल भाव में बॉयल हाँ स्टार्ट होगा से चापत्ती मुझे अदा देदेली टे मिक्स करदेवी सहित मुझे देदेवी गोलमरीचर पाउडर और अदा टी आप अधिका यूज करेंगे मैंने गोटे कप मुझे बनई कि अधिका ये यूज कर देखिपुं यहाँ देखो ये बहुत बढ़िया भाव में यहाँ फुटवा स्टार्ट हो सारा आ कि समय एमती फुटा को छाड़देवी आ मझे मझे गोल दौथि जहाद्वारा कि तुलसी पत्र बहुत भल भाव में सीझीज। आप देखुं यहाँ किसी समय पर बहुत बढ़िया भाव में फुटी सारा आउ कि समय यहाँ फुटे देवी। यहाँ भी टोटाली रेडी सारा मुझे पावर बटन को ये ऑफ कर दूची आ पावर बटन ऑफ कर सारापर मुझे काढ़ीदेवी तापर ही आम ए महू दबा कारण महू को बिल्कुल भी बॉयल करा जाए नहीं। यहाँ टोटाल रेडी हो सारी। तो मुझे गोटे कप मध्य दे सारी आप देखो मुझे कप्रे देपर मुझे देदेवी जो अध चामच रु टे अधिका महू रखी थी आप जानते महू आड करने द्वारा आमर थंडा कंट्रोल है तुलसी पत्र आमर थंडा कंट्रोल करें। तो से महू आप निश्चिंत आड करूँ ये स्कीप करूँनी आ भितर गोटे तुलसी पत्र मुझे देदेजी जोटा कि देखा सुंदर लगे और पीवा बहुत बढ़िया लगे। तो आप यहाँ बनातु जो आपको ठंडा होती तो आपंकर बहुत हेल्पफुल बहुत आपको ठंडा यहाँ कंट्रोल कर बहुत शीघ्र आपको रिलैक्स लगे। जदि आपको आज रेसिपी बहुत पसंद आसी रिव्यू बहुत पसंद आसी प्लीज वीडियो को लाइक करेंगे और निज सांग सहित शेयर करेंगे। मो वीडियो को शेष जाए देखि आपको बहुत बहुत धन्यवाद।